यहाँ पे दो टर्न से ये स्टैचू है और यहाँ पे इस साइड है 7 पॉइंट सर्कल जहाँ पे है अलेक्जेंडर पॉइंट, रामबाग पॉइंट, लिटिल चौक, बिग चौक, वन ट्री हिल, बेलवेडर पॉइंट एंड मार्जोरीज नूक पॉइंट। और आप अगर इस साइड अगर जाते हो तो यहाँ पे है इको पॉइंट, लोहिसा पॉइंट, हनीमून पॉइंट एंड मलंग पॉइंट। तो अभी हम जाएंगे पहले अलेक्जेंडर पॉइंट देखने के लिए। तो इसके लिए आपको ये स्टैचू के इस साइड आना है और ये जो पेड़ है यहाँ पे उन्होंने मार्किंग किया है जो कि इजीली नहीं दिखाई देता है। आपको अगर लग सकता है कि यहाँ पे कोई रिसोर्ट वगैरह है। दोस्तों अभी हम जा रहे हैं अलेक्जेंडर पॉइंट और यहाँ पे जाते हुए मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप पैदल ही जाओ यहाँ पे अलेक्जेंडर पॉइंट पे अगर आपका स्टे नियर बाय है तो, क्योंकि यहाँ पे आप जब जाओगे पैदल तो बहुत ही शांति है और कुछ एक जंगल सफारी और एडवेंचर टाइप आपको फील आएगा। बहुत ही अच्छा क्लाइमेट है, गर्मी तो यहाँ पे कुछ महसूस भी नहीं हो रही है और आप जब जाओगे तो आप अच्छा एक्सपीरियंस करोगे। तो मैं तो बोलूँगा कि आप यहाँ पे जाओ, फोटो सेशन वगैरह के लिए भी बहुत अच्छी जगह है यहाँ। दोस्तों हम अभी पहुँचे अलेक्जेंडर पॉइंट और यहाँ से बहुत बढ़िया व्यू है। चलो देखते व्यू। यहाँ आगे जाएंगे तो देखना है हमें अलेक्जेंडर पॉइंट और यहाँ पे जो व्यू दिख रहा है वो भी बहुत बढ़िया है, एकदम मस्त। दोस्तों अभी हम आए अलेक्जेंडर पॉइंट पे और बहुत ही बढ़िया व्यू है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो। पूरा फुल व्यू दिखाता हूँ मैं मेरे फ्रंट कैमरा से। दोस्तों यहाँ नीचे आते हो तो जैसे कि यहाँ पे थोड़ा सेफ्टी का ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे जो है फेंस टूटा है और बहुत से लोग वहां से नीचे जाके फोटो ले रहे हैं तो वो सेफ नहीं है। और यहाँ से भी आपको अच्छा व्यू मिल रहा है तो आप वहां पे नीचे जाके अपना जान जोखिम में मत डालिए। और ये हो गया अपना फर्स्ट एपिसोड। अभी बाकी के जो भी सारे पॉइंट्स है, सनराइज पॉइंट्स